मेरा नाम विक्रम है और मैं गांव सांखू से आया हूं। और भाई की इंस्टाग्राम पे वीडियो देख के यहाँ मंडेला चिड़ाव बाईपास पे शॉप है, वहाँ पे मैंने काम कराया और काम करा के मैं बहुत संतुष्ट हूँ। और भाई के पास आके एक बार वर्कशॉप पे विजिट जरूर करे, सेवा का मौका जरूर दे भाई को। चेक करने के बाद में पता चलियो कि इनमें डीजल फिल्टर एकदम चौक हो रहा है, जिससे कि एक ही एंड के एवरेज में फर्क पड़ रही हो। तो और दूसरी एंड के सस्पेंशन में आवाज आ रही, जो कि काफी लोग ये बोलिया कि ये स्टीयरिंग की आवाज है, बैलेंस रोड की है, लेकिन ये काम भी करवाया है पहले। अब मैं चेक करिए तो इसका आरएम का वाल जॉइंट कट रहा था, जो कि डाल दिया और गाड़ी होगी साइलेंट।